हेलो इसके सब लोग स्वागत है नए वीडियो में। तो आज वीडियो में मैं खेल जा रहा हूँ लोन वोल्फ। तो गेम चालू हो चुका है भाई, स्पीड आप देख सकते हो भाई। यार कनेक्टिंग रेस्टोरेंट छी यार मार गया भाई। बंदे को आज वो गन स्किन देखो, यूएमपी की। सो जैसे कि हम टीम अप करने का ट्राई करते हैं। साले धोखे बाज टीम अप नहीं किया मुझे ने। अभी कॉमबैक दिखाना पड़ेगा इसको। देखते ही दिखते गए हारते। तो ऐसा चल है यार, बंदे ने मार दिया। अभी तो कॉमबैक करके देंगे। Wake up to reality. Nothing ever goes as planned in this accursed world. The longer you live, the more you will realize that क्या लगा यार, मजा ही क्या। अभी तो आएगा ना कमबैक, मजा आएगा अभी। तो गाइस जल्दी से वीडियो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जस्ट सेकंड गेम चालू हो चुका है। अभी देखिए इसमें क्या होता है। अरे भाई ओ भाई, तो चलो थर्ड गेम स्टार्ट हो चुका है। अभी देखते हैं थर्ड गेम में क्या होता है। ये भी जीतते क्या, देखते हैं। बंदा आ गया है, देखते मारते क्या नहीं। चलो ऐसे मार दिया है इसको। अब इधर थर्ड राउंड फोर्थ राउंड नहीं, स्कोर बराबर है। देखते हैं ये गेम बीतते हैं क्या नहीं। हेडशॉट लगना चाहिए वुडपेकर का, देखते लगता है कि नहीं। अरे भाई क्या हेडशॉट लगाए बंदे को, मजा ही आ गया। टाटा चक्कर देखते हैं क्या होता है। और गाइस हमारे पास है जब आई हो चुका था कि हमारे स्कोर दिखा जाएगा 4। तो गाइस आप इसको इग्नोर कीजिए। अरे भाई हम लोग को डैमेज है, आज को दिखाता है। उधर सारा चाहिए बच गया। अरे भाई क्या लगा है शॉट, और हमारा हो चुका है भैया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।